ज्यादा बारिश की सूरत में कपास के खेत में पानी 48 घंटे से ज्यादा खड़ा न रहने दें और पानी के निकास का फौरी इंतजाम करें। खेत से पानी निकालना मुमकिन न हो तो खेत के दोनों किनारों पर गड्ढा खोदें और बारिश का पानी इन गड्ढों की तरफ निकाल दें। बारिश के बाद यूरिया 2 किलोग्राम, पोटाशियम नाइट्रेट 200 ग्राम, बोरिक एसिड 17% 300 ग्राम, जिंक सल्फेट 33% 250 ग्राम और मैग्नीशियम सल्फेट 300 ग्राम 100 लीटर साफ पानी में हल करके 1 हफ्ता के वक्फा से 2 बार स्प्रे करें। मेरा एतमाद टारगेट के साथ कपास की बहाली, पाकिस्तान की खुशहाली।